हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। तो फिर आज की हमारी वीडियो में हम इंस्टॉलेशन करने जा रहे हैं एल्पेक्स कंपनी के 5 पाइप इलेक्ट्रिक एयर कंप्रेशर वाले एयर प्रेशर हॉर्न की अपने हीरो स्प्लेंडर प्लस पे। तो एक बार इसकी अनबॉक्सिंग करके आपको कंटेंट क्या है वो दिखला देता हूँ। 5 पाइप है, ठीक है, और एक इसका एयर कंप्रेशर है 5 आउटपुट वाला, एक एयर पाइप है, साथ में ये फिटिंग वाला सामान है, ये एक क्लैंप है पाइप पे लगाने के लिए, और ये एक रिले है। ठीक है, तो चलिए जल्दी से इसके इंस्टॉलेशन शुरू करते हैं। और इसकी जो इंस्टॉलेशन है वो टेम्परेरी है, तो उसके लिए हम ये पत्ती का यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए जल्दी से मैं इन पाइप को इस पत्ती पे माउंट कर लेता हूँ और फिर इधर इसकी माउंटिंग करते हैं। तो फिर इसके साथ जो फिटिंग वगैरह नट बोल्ट आए हैं उसकी हेल्प से हमने जो पाँचों पाइप है इस पत्ती पे उन्हें फिट कर लिया है। ये देखिए, तो अभी जो हमारे ये जो पाँचों पाइप हैं इन्हें हम इधर बाइक पे ऐसे केबल टाई की हेल्प से फिट कर लेंगे। ये टेम्परेरी इंस्टॉलेशन है, इसलिए हम केबल टाई का यूज़ करेंगे। अगर परमानेंट से यूज़ करना होता तो हम इसकी जो माउंटिंग है वो पत्ती के साथ इधर चैसी से किसी नट बोल्ट पे करते हैं। ठीक है, तो चलिए अभी मैं टाई क्लिप इधर लगा लेता हूँ केबल टाई, और उसके बाद कंप्रेशर को माउंट करते हैं। फिर इसके जो पाइप हैं एयर पाइप। तो फ्रेंड्स ये देखिए, अभी जो हमारी पाइप थी वो हमने केबल टाइप से इधर फिक्स कर दी है। ठीक है, और इनसे हमने जो एयर पाइप है वो भी लगाकर दूसरी साइड निकाल लिया है। उस साइड हमारा कंप्रेशर लगेगा। और एक चीज़ मैं बता दूं फ्रेंड्स, ये पाँचों पाइप पे एक एक कलर का यूज़ किया है, ग्रीन, वाइट, रेड, येलो और ब्लैक। सेम ही कंप्रेशर पे है। तो इसका ये मतलब है कि ये जो ग्रीन वाली है इसके साथ हमारी छोटे वाली ये पाइप जिस पे ग्रीन वाला रिंग लगा हुआ है वो लगेगी। ठीक है, वाइट वाली के साथ वाइट वाली लगेगी, रेड वाली के साथ रेड वाली लगेगी। ठीक है, येलो वाली के साथ येलो वाली लगेगी, और ब्लैक वाली पे ब्लैक वाली लगेगी। ठीक है, जो कलर है उसी से हमें ये पाइप का कनेक्शन करना है। तो चलिए अभी दूसरी साइड मैं आपको दिखलाता हूँ जिधर अपने कंप्रेशर की माउंटिंग बनाई है। तो कंप्रेशर की माउंटिंग के लिए हमने ये जो इसकी पैकिंग में से जो पत्ती निकलती है वही एक पत्ती का यूज़ किया है। उसका एक साइड का होल हमने 13 mm के बोल्ट का कर लिया है, और दूसरी साइड से हमें उसको राउंड कर दिया है ताकि प्रॉपर्ली इधर सेल्फ की 10 mm के बोल्ट पे ये प्रॉपर्ली फिट बैठ जाए। ठीक है, इसे इधर कस के और इस पर हमारा जो कंप्रेशर पंप है वो लग जाएगा। और इधर से मैंने जो पाइप निकाली है और उधर से 1 बाय 1 चेक करके जो उधर से ग्रीन वाली अपनी पाइप से आ रही है वो इधर मैं ग्रीन वाली पे लगा दूंगा, जो रेड वाली से आएगी वो रेड वाली पे लगा दूंगा। ऐसे कलर वाइज इसके कनेक्शन कर देंगे, और उसके बाद इसके जो है हम वायरिंग का काम करेंगे। तो ये देखिए, ऐसे हमारी ये जो पत्ती है वो लग गई है सेल्फ के 10 mm के बोल्ट पे, और इस पर ऐसे हमारी ये जो कंप्रेशर मोटर है 13 mm के बोल्ट की हेल्प से कस जाएगी। ठीक है, और इसी बोल्ट पे हम अपने जो कंप्रेशर पंप है इसकी नेगेटिव वायर का कनेक्शन कर देंगे, बॉडी से ग्राउंड कर देंगे। ठीक है, तो चलिए जल्दी से मैं इसको कस देता हूँ, साथ में इसका कनेक्शन कर देता हूँ नेगेटिव का। तो अभी हमने ये देखिए कंप्रेशर इधर कस दिया है, और साथ में ही हमने इसकी जो नेगेटिव वायर है उसका भी कनेक्शन कर दिया है। कंप्रेशर को नेगेटिव सप्लाई हमने इस नट बोल्ट से दे दिया है, और जो इसके पाइप के कनेक्शन थे वो भी हमने कर दिए हैं। उधर से हमने पाइप को खींच के चेक करके कौन सी रेड से आ रही है, कौन सी येलो से और कौन सी ग्रीन पाइप से आ रही है, उस हिसाब से उसकी एयर पाइप का कनेक्शन हमने कंप्रेशर के साथ कर दिया है। इस चीज़ का जरूर ख्याल रखें कि जो जिस पाइप का कनेक्शन है उसी पे लगे। ग्रीन को आपने ग्रीन पाइप के साथ ही लगाना है, और येलो को येलो के साथ, ठीक है, रेड को रेड के साथ, ब्लैक को ब्लैक के साथ। पाइप का कनेक्शन कंप्रेशर के साथ उसी कलर कोडिंग के हिसाब से करना है। ठीक है, तो अभी इसका सप्लाई देनी है हमने पॉजिटिव की, उसका कनेक्शन आपको बताते हैं। तो अभी हम रिले का कनेक्शन करने जा रहे हैं और पॉजिटिव सप्लाई देने वाले हैं कंप्रेशर को। तो अभी मैं आपको बताने जा रहा हूँ 4 पिन हॉर्न रिले के कनेक्शन। अभी हम रिले के थ्रू इसको पॉजिटिव सप्लाई देने वाले हैं कंप्रेशर पंप को। तो ये जो वायरिंग कनेक्शन है ये सिंगल हॉर्न कनेक्शन है। ठीक है, जैसे एक ड्यूल हॉर्न कनेक्शन होता है कि टॉगल स्विच लगाकर हम स्टॉक हॉर्न का भी यूज कर सकते हैं और साथ में प्रेशर हॉर्न का भी, बट इसमें जो अभी कनेक्शन कर रहे हैं इसमें सिंगल हॉर्न अभी प्रेशर हॉर्न ही काम करेगा हमारे स्टॉक हॉर्न स्विच से। ठीक है, अगर ड्यूल हॉर्न का कनेक्शन जानना चाहते हैं तो उसका वीडियो का मैं लिंक बीच में डाल दूंगा। अपने चैनल पर पहले से वीडियो अपलोडेड है, ड्यूल हॉर्न जैसे टॉगल स्विच लगाकर ड्यूल हॉर्न का यूज करना हो, स्टॉक हॉर्न भी और एक्स्ट्रा कोई बड़ा हॉर्न भी। तो चलिए अभी मैं आपको रिले के कनेक्शन बताता हूँ। ये जो हमने स्टॉक हॉर्न से वायर निकालनी है वो हमने जो रिले होती है इस पे 4 पॉइंट होते हैं, एक 87 नंबर, 30 नंबर और एक होता है 86 और 85 नंबर। 86 और 85 नंबर पर हमें ये जो स्टॉक हॉर्न की वायरें हैं वो लगा देनी है।
बाकी 2 पॉइंट बचते हैं, उन पे जो 87 नंबर पॉइंट होता है उससे एक वायर उठानी है और दूसरी तरफ का जो सिरा है वो हमने जो हॉर्न है उसके पॉजिटिव टर्मिनल पे लगा देनी है। ठीक है, और अभी हमारा 30 नंबर पॉइंट बचता है, उस पर हमने वायर लगाकर इस वायर का दूसरा सिरा जो है उसे बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे लगा देना है। चाहो तो आप इसके अंदर एक एक्स्ट्रा सेफ्टी के लिए फ्यूज़ डाल सकते हो, अगर नहीं तो डायरेक्ट भी इसे लगा सकते हो। ठीक है, तो अभी मैं इसे दूसरी साइड निकाल के बैटरी पर इसका कनेक्शन कर देता हूँ। तो ये जो वायर हमने उस तरफ रिले पर लगाई थी 30 नंबर पॉइंट पे, उसका दूसरा सिरा हमने इस साइड निकाल लिया है बैटरी की तरफ, और इसका जो कनेक्शन है बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल पे कर देना है। ठीक है, तो ये अभी हमारे जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो अभी इसका साइड पैनल बंद करके आपको जो हॉर्न है उसकी आवाज़ चेक करवाते हैं। तो अभी हमारी सारी इंस्टॉलेशन कंप्लीट है। इस साइड हमारी हॉर्न की पाइप लग चुकी हैं और दूसरी साइड हमारा कंप्रेसर लग चुका है और कनेक्शन कंप्लीट है। और अभी मैं आपको इसकी जो ट्यून है वो सुना देता हूँ। इग्निशन किया ऑन, तो ये है फ्रेंड्स हमारा 5 पाइप वाला एयर प्रेशर हॉर्न। तो इस बाइक की थोड़ी बैटरी जो है वो डाउन है अभी, क्योंकि लगातार इस पर हमने 3 टाइप के प्रेशर हॉर्न की इंस्टॉलेशन का काम किया है और उसके दौरान इसकी जो बैटरी है वो भी लो हो चुकी है, प्लस बैटरी काफ़ी पुरानी भी हो चुकी है बाइक की। ठीक है, तो अभी ऑन रोड भी एक इसकी क्लिप शूट करके डाल देंगे वीडियो में। ठीक है, और वीडियो और हॉर्न की इंस्टॉलेशन और काम कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। ठीक है, अगर वीडियो और हॉर्न अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ठीक है, थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।